देखो मेरे एसी टेक्नीशियन भाइयों, ये हम आए हैं ओरिजिनल का स्प्लिट एसी लगाने 1 टन में। कस्टमर के यहाँ इनको सेकेंड हैंड एसी चाहिए था, तो ये हम कस्टमर के लिए लेके आए हैं। फिटिंग इंडोर की हो गई है, बाकी जो पाइपिंग थी वो इनर पाइपिंग थी वो कहीं से ख़राब है, तो इसलिए हमने आउटर फिटिंग करेंगे पाइप की, वो हम कल करेंगे। ये स्टैंड हम लगा चुके हैं, इस पर आउटडोर की फिटिंग करनी है। ये पाइप पूरी ये जो आ रही है पूरी ख़राब है, तो हमें अब आउटर फिटिंग करनी पड़ेगी दोबारा से। ये आउटडोर की फिटिंग अब हमने कर दी है यहाँ पर। उसके बाद इसकी पाइपिंग होगी और उसके बाद इसमें सर्विस वगैरह होगी। आगे से काफ़ी गंदा है, देख सकते हैं आप।